जब कोई इतना खास बन जाए, जब कोई इतना खास बन जाए, उसके बारे में सोचना ही एहसास बन जाए, तो मांग लेना खुदा से उसे ज़िंदगी के लिए, तो मांग लेना खुदा से उसे ज़िंदगी के लिए, इससे पहले कि वो किसी और की सांस बन जाए, इससे पहले कि वो किसी और की सांस बन जाए। रेत पे नाम कभी लिखते नहीं, रेत पे नाम कभी लिखते नहीं, रेत पे नाम कभी टिकते नहीं। लोग कहते हैं हम पत्थर दिल हैं, लोग कहते हैं हम पत्थर दिल हैं, लेकिन पत्थरों पे लिखे नाम कभी मिटते नहीं, नाम कभी मिटते नहीं।